गॉर्जियस पीस, प्योर कतन बनारसी। ये देखिए इस तरीके से प्रिटी पीस कंप्लीटली गोल्ड में जाएगा। एंड इसमें हमने मशरू का इस तरीके का वोवन पीस होगा, पूरा कड़ुआ बूटा होगा। क्वालिटी ऑफ एक्चुअली ये कंट्रास्ट में साड़ी होती है। इसका अपर एंड लोअर बॉर्डर दोनों ब्लैक में होगा और इसका पल्लू और ब्लाउज भी ब्लैक में होगा। साड़ी जाएगी आपकी बॉटल एंड ब्लैक के कॉम्बिनेशन के साथ। जस्ट लुक एट दिस, इट्स अ सुपर गॉर्जियस कॉम्बिनेशन। इफ यू डोंट हैव एनी कतान, इफ यू वांट कतान इन लोअर रेंज, दिस इज द बेस्ट। ठीक है, 9,900।